Hello everyone, thank you for joining us and welcome you all to the virtual session organized by CGC Jhanjheri. Friends, today we are going to discuss a wonderful topic. We are going to discuss about the traffic rules, the road safety. Friends, road safety is very important for all of us, and CGC Jhanjheri has taken a wonderful initiative to promote awareness among the staff regarding the traffic rules, road safety, how we can contribute something to save the world. And it has been rightly said that stop accidents before they stop you. So today, on the special day, we are going to have a prominent expert speaker, Mr. Amrit Sharma. He is the Chief Safety Instructor of Honda Motorcycles and Scooters India Private Limited. So welcome you to the virtual platform of CGC. Can you hear me, sir? Yes. Thank you so much. I hope my voice is audible. Yes, sir. You're audible to us. Thank you so much, sir, for joining with us today. I think it's wonderful that you have with us, and we are going to discuss, we are going to learn a lot from about how we can contribute, how we have the role about the road safety, about the traffic rules, how we can contribute to the society. Yes, for sure. Thank you so much. Thank you so much for the introduction as well. So, sir, I request without any much time, I request you to proceed with the presentation. I hope that you have the presentation with you, and students and staff are going to learn a lot from you. I request you to proceed with the presentation now. Thank you. Thank you so much. I welcome you all to this training program, and thank you for the warm introduction. Straight away, without wasting any time, we'll start with the program. So it's a Honda Road Safety Awareness Program. Again, a warm welcome to everyone to this learning program about road safety. So let's start with the program, Honda's Road Safety Awareness Program. So starting off, first of all, जैसे कि बोलते हैं कि obviously अगर हम किसी को ट्रेनिंग दे रहे हैं एंड इफ वी आर गिविंग वी आर इनटू रोड सेफ्टी तो फर्स्ट हमने खुद को भी प्रोटेक्ट करना है एंड ऑब्वियसली जो कहते हैं घर से पहले चीज शुरू होती है सो यस इन होंडा आल्सो वी स्टार्ट विद दिस 4S कॉन्सेप्ट विच यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन दिस बेसिकली 4S कॉन्सेप्ट वर्क्स ऑन सेल्स सर्विस स्पेयर एंड द फोर्थ एस हेयर इज सेफ्टी राइडिंग सो यस वी वर्क विद दिस कॉन्सेप्ट 4S concept where we give priority as importance as a sales or a service. So safety riding is very important for us in Honda. So this was Honda's 4S concept. उसके बाद अगर मैं बात करूं हमारे experiences की, तो experiences is like ये हम 40 countries में हम ऐसी road safety activities करते हैं, which you all can see on your screens. इसमें जो ब्लू कलर में है दीज आर रीसेंट एडेड का जो ब्लैक कलर में है दीज आर एग्जिस्टिंग कंट्रीज तो ऐसी 40 कंट्रीज इंक्लूडिंग जापान हम ये रोड सेफ्टी एक्टिविटीज करते हैं अगेन द मेन एजेंडा हियर इज अवेयरनेस तो सबसे पहली चीज अवेयरनेस ही होती है अवेयरनेस आए लोगों में पता लगे कहाँ वो गलतियां कर रहे हैं कैसे उस चीजों को इम्प्रूव कर सकते हैं सो So as you can see, we have a good experience and I think 40 countries mein ye activities hai. So anyhow, we try to provide the best education regarding road safety as possible. Moving on, now talking about our infrastructure. So this is upcoming infrastructure that is Institute of Driving Training Research, jo ki Karnal mein situated hai, that is in Haryana. With this, अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो ये 9.5 एकर के एरिया में है विच इज ऑब्वियसली अ बिग एरिया अब यहां पर हम एक कि हम कैसे लोगों को एक बेटर फॉर्म रोड सेफ्टी एक्टिविटीज करवा पाए एंड अगेन यहां पर बट वी आर ट्राइंग कि यहां पर हम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्लस उनके सिमुलेटर्स तो अभी अगर मैं बात करूं एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज की अगर मैं बात करूं कि जो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करवा सकते हैं सिमुलेटर्स भी टू व्हीलर तक के लिमिटेड है बट आफ्टर दिस ITTR वी आर एमिंग कि हम यहां पर टू व्हीलर साथ के साथ फोर व्हीलर्स एंड कमर्शियल व्हीकल्स की भी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग थ्योरेटिकल ट्रेनिंग एज वेल एज सिमुलेटेड ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे
ऑब्वियसली बड़ा एरिया होगा, एक बेटर फॉर्म में ट्रेनिंग दे पाएंगे. एंड विद दिस वी आर एमिंग कि ऑब्वियसली कुछ ना कुछ जो एक्सीडेंट्स में है वो इम्पैक्ट कम हो एंड लोगों तक रोड सेफ्टी अवेयरनेस एक बेटर फॉर्म पे जा सके. तो जिसकी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी लास्ट ईयर 19 जैन में हो गई थी. एंड लास्ट ईयर वी वर प्लानिंग कि इसकी इनॉग्रेशन हो जाएगी, बट ड्यू टू कोविड एज यू ऑल नो दैट इसका थोड़ा सा ओपनिंग डिले होगी. सो दिस वॉज IDTR. मूविंग ऑन टू आर एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज, सो वी हैव 14 ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क, 14 ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क है हमारे पास एंड 7 SDEC हैं. अब ये ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क क्या है और SDEC क्या है, मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा. सो दिस इज ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क इज बेसिकली एरिया विच इज By Honda area. पर हम लोगों तक प्रैक्टिकल टू व्हीलर की थ्योरेटिकल एंड इंटर है ड्राइविंग के लिए भी, राइडिंग के लिए भी है, तो कि जो कि हम प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करवा पाए. अगर मैं बात करूं SDEC की, तो SDEC हमारे पास 7 है पैन इंडिया में. यहाँ पर मोर ऑफ थ्योरेटिकल ट्रेनिंग चलती है, साथ के साथ सिमुलेटर ट्रेनिंग्स होती है. सो अगर मैं पूरे प्रोग्राम की बात करूँ SDECs एंड ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क, तो ये एक जॉइंट वेंचर है लोकल गवर्नमेंट एंड लोकल RTO के साथ टू प्रोवाइड बेटर फॉर्म ऑफ रोड सेफ्टी अवेयरनेस. एक ये रीजन है. दूसरी चीज है यहाँ पर, अगर आप 3 लोकेशंस की अगर मैं बात करूँ, हैदराबाद, करनाल एंड त्रिची, तो ये ऐसी 3 लोकेशंस हैं जहां पर अगर आपका फाइन होता है, आपको चलान कटता है, तो यूजली उसका प्रोसेस कैसा रहता है, यू गेट अ चलान चिट, यू हैव टू गो टू योर RTO, वहां पर चलान पे करके यू विल गेट योर डॉक्यूमेंट बैक. बट ये 3 लोकेशन पर अगर आपका चलान कटता है, तो ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क वहां पर आपको 1-2 घंटे का एक ट्रेनिंग सेशन होता है, उसके बाद एक टेस्ट दिया जाता है. जब आप वो ट्रेनिंग सेशन और टेस्ट के बाद टेस्ट को क्लियर करते हैं, देन यू गेट अ सर्टिफिकेट. दैट सर्टिफिकेट यू हैव टू गो टू, देन अलोंग विद योर सर्टिफिकेट यू हैव टू गो टू योर RTO एंड देन ओनली यू विल गेट योर IDs, वट एवर IDs चलान के टाइम आपकी रखी गई थी, वो आपको वापस मिलेगी. सो इस प्रोसेस से बहुत रिडक्शन आया है चलान में. एंड वी बिलीव कि जब किसी की कोई गलती से चलान होता है, जब उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उस बारे में बताया जाता है, तो ऑब्वियसली वो नेक्स्ट टाइम से जरूर उसको एक प्रॉपर वे में करेगा एंड उसको रिस्पॉन्सिबली एक्ट करेगा. सो दिस वॉज ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क एंड आर SDECs. मूविंग ऑन, नाउ लेट्स टॉक अबाउट होंडा रोड सेफ्टी एक्टिविटीज. सो ये जो एक्टिविटीज हैं, ये कोविड से पहले की एक्टिविटीज हैं. इट इज इन लाइफटाइम सेफ्टी एजुकेशन. हम बिलीट से बच्चों को ट्रेनिंग देना स्टार्ट करेंगे, देन व्हेन देयर राइट एज विल कम टू राइड अ स्कूटर और अ बाइक, दे विल ऑब्वियसली रिस्पॉन्ड वेरी रिस्पॉन्सिबली. मतलब उनका जो रिस्पॉन्स रहेगा, उनको जो अंडरस्टैंडिंग रहेगी, वो एक बेटर रहेगी. तो हमारी जो एक्टिविटीज है स्टार्ट होती है, वो एक प्राइमरी स्कूल किड की एज से एक्टिविटी स्टार्ट होती है. Which is primary school kid. As you can see on your screens, जहाँ पर मेरा cursor है, वहाँ पर हम बच्चों को practically training करवा रहे हैं. So it's a simulated road, and वहाँ पर उन्हें बताया जा रहा है कि आपको zebra crossing कैसे cross करनी है, या कोई गाड़ी आ रही है, how you have to act. Then we have a CRF 50 activity. So इस की बात करूँ तो यहाँ पर ये this is for 9-12 years old kids. इनको हम एक छोटी बाइक 50cc की वो राइड करवाते हैं. नाउ रीजन ऑफ गिविंग देम अ राइड ऑन अ CRF 50, दैट इज राइड कर इंपॉर्टेंस ऑफ हेलमेट, इनकी क्या इंपॉर्टेंस है, वो वेयर करवा के इन्हें राइड करवाते हैं. एंड ऑब्वियसली कभी वी बिलीव, यहाँ पर हम मिथोलॉजी यूज कर रहे हैं कि कल को जब ये बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ जाएंगे, एंड इन केस देयर पेरेंट्स आर नॉट फॉलोइंग द रूल एंड रेगुलेशंस, ऑब्वियसली दे विल बी अ ट्रेनर एंड दे विल गाइड देयर पेरेंट्स कि डोंट डू दिस, डोंट डू दैट. सो हेयर वी यूज दिस काइंड ऑफ मिथोलॉजी इन दिस CRF 50 एक्टिविटी.
Then we have senior school activity and college activity. So these both activities is a mixture of theoretical training, practical training, as well as simulated training. So ये कोविड से पहले था, we go physically वहाँ location पे जाके, we used to deliver these kind of activities. Mainly जब हम practical training करवाते हैं तो एक better form में understanding होती है उससे, and specially अगर मैं बात करूँ हमारे एक female riding training program, तो it's a very famous program. ये उन females के लिए है जो scooter सीखना चाहते हैं and they don't have the sources to do that. तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग है, ये हमारे जितने भी ट्रैफिक ट्रेनिंग पार्क है वहां पर रन होती थी. एट द मोमेंट नहीं हो रही है क्योंकि कोविड के कारण रिस्ट्रिक्शंस है, बट इस प्रोग्राम की अगर मैं बात करूं तो अगर आपको बेसिक चीज दैट इज साइकिल चलानी आती है तो विद इन 4 आवर यू विल बी एबल टू नो हाउ टू राइड अ स्कूटर. सो इट्स अ वेरी गुड प्रोग्राम. सो इससे पहले जो थी हमारी ट्रेनिंग एट डीलर्स, सो वी डू रेगुलर इंटरवल ट्रेनिंग एट डीलर्स ऑल्सो आर डीलर्स, सो दैट कोई भी अपडेट आया है फाइन्स में, कोई अपडेट आया है, कोई रूल एंड रेगुलेशंस के रिगार्डिंग अपडेट आया, सो वी कीप देम अपडेटेड रिगार्डिंग द सेम. एंड उसके बाद वी हैव कॉर्पोरेट एक्टिविटीज. कॉर्पोरेट एक्टिविटीज के साथ, कॉर्पोरेट एक्टिविटीज मोर ऑफ थ्योरेटिकल एंड सिमुलेटर, उसके साथ हम कंबाइन करके जिमखाना एक्टिविटी करते हैं. सो नाउ व्हाट इज बेसिकली जिमखाना एक्टिविटी? जिमखाना एक्टिविटी इज अ एक्टिविटी वेयर यू वांट टू अपग्रेड योर स्किल्स. Now you know how to ride a scooter or a bike. Now you want to upgrade that. मतलब आप एक advanced level पे जाना चाहते हैं, तो ये जो program है ये उनके लिए होता है. Then we have the last training program is premium bike training. So these are for our customer who are owning 300cc and above bikes. तो उनके लिए हम ये program करते हैं. So this was all Honda safety riding activities. Moving on. Now importance of road safety. तो ये आपके साथ मैं डाटा शेयर करूंगा. दिस इज ऑफ 2018 डाटा, ग्लोबल एज वेल एज इंडिया का. इसके सोर्स की अगर मैं बात करूं तो इट इज फ्रॉम WHO एंड MOTH. सो WHO वी ऑल नो, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन. MOTH स्टैंड फॉर मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्टेशन एंड हाईवेज. सो मूविंग ऑन रोड सेफ्टी, सो दिस इज द ग्लोबल डाटा. ग्लोबली every day 3600 plus people die on road. Now this is a plus figure, this is a plus figure, and it could be 5000, it could be 10000. So obviously plus number hai to ye badh jata hai, to exact ye hum ek average leke chalte hain ki 3600 plus people die on road every day. Every 24 second someone dies on road due to road accident. 2 se 5 crore log इंजर्ड एंड डिसेबल्ड होते हैं हर साल. अगर मैं एक्सीडेंट्स की बात करूं तो एक्सीडेंट के कारण डेथ की बात करूं ओवरऑल साल में तो 13.5 लाख लोग एक्सीडेंट के कारण डेथ हो जाती है उनकी हर साल. एक सर्वे आया था जिसमें बताया कि अगर 4 लोगों की डेथ हो रही है तो 4 में से 3 जो है वो है मेल और 1 इज फीमेल. Isn't it strange? Now see this data. I want you all to concentrate on this. So this is basically low income countries. Sadly, India also come in low income countries and high income countries. So low income countries mein pure vehicle ki jo population hai, that is 1%. But जो डेथ में कंट्रीब्यूट करती है ये कंट्रीज, दीज आर 13%. वेयर एज ऑन दी अदर हैंड हाई इनकम कंट्रीज जहां पर पूरे व्हीकल की पॉपुलेशन, पूरे वर्ल्ड की व्हीकल पॉपुलेशन इज 40%, बट उनका कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स डेथ इज ओनली 7%. राइट, सो नाउ व्हाई इज दैट सो? ऐसा क्यों है? इसका रीजन ये है, लो इनकम कंट्रीज में देर इज नो प्रॉपर फैसिलिटीज गिवन टू द, यू कैन से द रोड यूजर. मतलब वहां पर प्रॉपर लर्निंग का कोई फैसिलिटी नहीं है, प्रॉपर ड्राइविंग स्कूल्स नहीं है ऑथराइज्ड बाय गवर्नमेंट. वेयर एज ऑन द अदर हैंड हाई इनकम कंट्रीज में एक प्रॉपर वे है, एक मेथड है लाइसेंस बनाने के लिए.
आपको पहले प्रॉपर एक लर्नर स्कूल जाना पड़ेगा, लर्नर स्कूल आपको सर्टिफिकेट बना के देगा एंड देन ओनली यू विल बी एबल टू गेट योर लाइसेंस, अप्लाई फॉर लाइसेंस, और आई कैन से ये भी एक चीज हो सकती है. मे बी एक ये भी हो सकता है इसमें रीजन कि वहां पर स्ट्रिक्टनेस ज्यादा है. बट एज यू ऑल इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में भी आजकल फाइन्स जो है वो बहुत इंक्रीज हो गए हैं, राइट. सो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं टू फेस, बट मेजरली क्या है, अवेयरनेस. लो इनकम कंट्रीज में रोड सेफ्टी अवेयरनेस कम है एज कंपेयर टू हाई इनकम कंट्रीज, जिसका इफेक्ट आप देख सकते हो बहुत बड़ा मार्जिन है. अब ऑन द अदर हैंड साइड यू विल सी 54% जो कंट्रीब्यूट करते हैं दीज आर पेडेस्टियंस, साइक्लिस्ट, टू व्हीलर, थ्री व्हीलर. इनका टू इज 54% इन दिस रोड एक्सीडेंट. नाउ लेट्स टॉक अबाउट इंडिया. इंडिया में एवरी डे 415 पीपल डाई ऑन रोड, एवरी आवर 17 पीपल डाई, इन एवरी 4 मिनट समवन डाइज ऑन रोड. अब डेथ की बात करें एक्सीडेंट्स के कारण, रोड एक्सीडेंट इंडिया में, तो 2016 में इसको राउंड फिगर लेते हैं 150,000 लोगों की डेथ हुई थी. 2017 में समवेयर अराउंड नंबर्स कम हुए एंड इसको राउंड फिगर 47,000, 3,000 कम. बट 2018 वाज यू कैन सी 151,000. इसने 2017 को सुपरसीड किया ही, बट 2016 को भी सुपरसीड कर. उनका रीजन क्या था एक डेथ का, 29% नॉट वेयरिंग हेलमेट, 16% नॉट वेयरिंग सीट बेल्ट. अगर मैं बात करूं टू व्हीलर में, तो टू व्हीलर में एक ही चीज है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, दैट इज वेयरिंग अ हेलमेट. हेलमेट आप पहनोगे तो वही एक सेफ्टी फीचर है आपके लिए, अदरवाइज टू व्हीलर मेरे हिसाब से इज मोस्ट अनसेफ मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, बट फॉर सम पीपल इट इज द मेन मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. वेयरिंग अ हेलमेट इज द ओनली सेफ्टी प्रिकॉशन यू कैन टेक ऑन टू व्हीलर, और ऑब्वियसली फॉर एडवांस यू कैन वेयर अ जैकेट और प्रॉपर राइडिंग पैंट्स, वेयर अ राइडिंग बूट्स. But the primary safety thing you have in two-wheelers is wearing a helmet. Car ki agar baat karun, car is kind of a boxy thing. You are sitting in a box. Jab accident hota hai, you still be seated on the box. Aisa nahi hota ki aap box se bahar aa jate, right? But two-wheeler ke case mein agar halka sa bhi hit hua, you'll fall on the road. Matlab sadak pe giroge aur chot lagegi. Wo guarantee hai. So it is very important. On the upcoming slide, I'll clear that. So moving on. Now this is developing road sense. You as a driver or a rider. So riders are जो two wheeler चलाते हैं and जो drivers होते हैं, those are four wheeler drivers. Now the rider or a driver, उनका attitude और उनकी qualities कैसी होनी चाहिए? A good driver or a rider always set a good example by showing these qualities. Ab qualities mein sabse pehla point hai responsibility. Ask yourself, jab aap ride karte hain, drive karte hain, to aapki responsibilities kya honi chahiye? I think responsibility will be following the rule and regulations. Taking all safety measures like wearing a helmet or wearing a seat belt, making others wear a seat belt or making your pinion rider wear helmet. This is also again your responsibility. Then, uske baad hai anticipation. Now, what is anticipation? Anticipation, agar Hindi mein bole, to purna anuman, predict. आप प्रिडिक्ट कर रहे हो किसी चीज को कि अभी मेरा एक्सीडेंट हो सकता है, लेट्स वेयर अ हेलमेट, लेट्स वेयर अ सीट बेल्ट.
या इफ आई एम यूजिंग माई मोबाइल फोन, मे बी आगे मेरा एक्सीडेंट हो सकता है, बहुत रश है, मोबाइल फोन यूज करूंगा, एक्सीडेंट हो जाएगा. दिस इज वॉट एंटिसिपेशन, यू एंटिसिपेटिंग कि अगर मैं एकदम से टर्न ले लूंगा, क्या पता वहां से कोई गाड़ी आ रही हो और एक्सीडेंट हो जाए. यू आर प्रज्यूमिंग, यू आर यू एंड यू आर ट्राइंग टू एंटिसिपेट उस सिचुएशन पे. और एक गुड ड्राइवर और एक राइडर जब भी एंटिसिपेट करता है, ही ऑलवेज टेक अ वाइजर डिसीजन. सो इट इज माई रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू कि जब भी सड़क पर हो, मेक श्योर यू एंटिसिपेट. देन कम्स थर्ड पॉइंट विच इज कॉन्सेंट्रेशन. कॉन्सेंट्रेशन आपका 100% सड़क पर होना चाहिए. जो हमारी ह्यूमन बॉडी है वो एक जगह कॉन्सेंट्रेट करने को बनी है. जब कभी भी हम मल्टीपल जगह कॉन्सेंट्रेट करने का ट्राई करते हैं, वी आर नॉट एबल टू वन थिंग प्रॉपरली. एंड ट्रस्ट मी ऑन दिस, दैट इज द फैक्ट. उसके बाद अगेन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इज पेशेंस होना बहुत जरूरी है. ऐसे कितने एक्सीडेंट्स होते हैं जो इम्पेशेंटनेस के कारण होते हैं, जल्दबाजी में थे, एक्सीडेंट हो गया. So yes, patience is very important. Then last point is expertise. Now, obviously, जहां हम रहते हैं, आपको ऐसे एग्जाम्पल हमेशा सुनने को मिलते हैं कि कोई गिरेगा सीख जाएगा, राइट? दीज काइंड ऑफ एग्जाम्पल्स, थोड़ी बहुत चोट वोट लगेगी, ठीक हो जाएगा. बट यू नेवर, यू माइट नॉट गेट द सेकेंड चांस. So, expertise before riding on a road, make sure you are expertise. Make sure you know all those things. Make sure that you have practiced somewhere in open, मतलब public road पे नहीं, कहीं open road पे आपने practice करी है. पहले expertise, उसके बाद सड़क को use करें. So, this was good driver or rider का जो qualities and attitude होना चाहिए. So, this was 5 point. I hope you understand those. Moving on. Now again a very important slide, which is riding gears. So riding gears riders ke liye sabse important hai. Isme jaise ki maine bataya, helmet is the primary thing. So helmet appropriate size ka. Ab jaise clothing hoti hai, clothing aap try karte ho and you see your, so helmet ke bhi aise sizes hote hain. तो हमेशा हेलमेट जब भी बाय करना है, मेक श्योर यू बाय इट योर प्रूफ हेलमेट. देन हेलमेट वी ऑलवेज सजेस्ट कि फुल फेस हो, तो वो एक आपको एडवांटेज देता है. एंड हेलमेट ब्राइट कलर का होना, दैट इज वेरी गुड. क्योंकि ब्राइट कलर का अगर हेलमेट होगा तो उसकी जो विजिबिलिटी है सड़क पर वो ज्यादा होगी. विजिबिलिटी का एक एग्जाम्पल देना चाहूंगा. आपने देखा होगा आजकल जितनी भी टू व्हीलर्स आते हैं उसमें हेडलाइट ऑफ करने का स्विच नहीं आता. That is again an example of visibility. कि आपकी सड़क पर जो visibility है वो increase है. And whenever आपकी clothing और आपके helmet bright color के होते हैं, तो आपकी जो visibility है सड़क पर वो और better होती है. Better visibility, आप जल्दी notice हो जाओगे and you will be safe on road. Then helmet का strap लगाना, again it's very important. Wearing a helmet without strap is equivalent to not wearing a helmet. So make sure जब भी आप helmet wear कर रहे हो, you make sure that strap जो है वो properly tighten है. Then clothing की अगर बात करें, तो cloth हमेशा fit होने चाहिए. Loose clothing avoid करो, क्योंकि bike, अगर two wheeler की बात करो तो उसमें movable part से आप exposed बहुत ज़्यादा होते हो, and उसमें आपके movable part में cloth आने के chances बढ़ जाते हैं अगर loose clothing है. Then gloves, again उसमें appropriate साइज आता है. ग्लव्स अपने साइज का वेयर करें फॉर बेटर प्रोटेक्शन, जिसमें आपके हैंड की मूवमेंट प्रॉपर हो पा रही है. दिस विल अगेन प्रिवेंट फ्रॉम इंजरीज. देन कपड़ों के कलर्स की बात करूं, जैसे मैंने आपको बताया ब्राइट कलर के कपड़े होने चाहिए, दैट विल बी बेनिफिट फॉर यू. एंड अगर रात को राइड या राइड कर रहे हैं, तो मेक श्योर रिफ्लेक्टिव क्लोथ वेयर जरूर करें. या आजकल तो जैकेट्स आ गई हैं जिसमें प्रॉपर रिफ्लेक्टिव लाइंस लगी होती हैं, वो आप वेयर करें. देन योर विजिबिलिटी विल बी मोर एट नाइट. देन शूज की बात करें, शूज विथ हील इज प्रेफरेबल. एक और हम बोलते हैं कि अगर आपके शूज में एंकल प्रोटेक्शन है तो वो बेटर रहता है फॉर राइडर्स. एंड सोल जो है शूज की, वो हमेशा नॉन स्लिप होनी चाहिए. सो दिस वॉज द राइडिंग गियर्स.
Now moving on. So again, a slide for two-wheeler riders. So ye hai hamara correct riding posture. कभी आपने ऐसा फेस करा हो कि आपने जस्ट 5-10 किलोमीटर बाइक चलाया एंड नाउ यू आर फीलिंग टायर्ड, आपके बैक में पेन होने लग गया, आपके शोल्डर आर पेनिंग, तो उसमें कहीं ना कहीं मतलब आपका जो राइडिंग पोस्चर है, आपके बैठने का तरीका है आपके टू व्हीलर पे, वो कहीं ना कहीं कुछ गलत है, तो वही करेक्ट करते हैं. तो सबसे पहला पॉइंट होता है आईज स्ट्रेट, वाइडर इंफॉर्मेशन, सीधा देखेंगे वाइडर इंफॉर्मेशन आएगी एंड यू विल टेक अ वाइजर डिसीजन. देन शोल्डर्स हमेशा रिलैक्स होने चाहिए, शोल्डर्स रिलैक्स रहेंगे तो थकान एंड फटीक कम होगा. देन एल्बोज शुड बी बेंड एंड रिलैक्स, जैसे कि आप यहां देख सकते हो ये रिलैक्स एल्बोज हैं एंड बेंड है. कईयों को आदत होती है बिल्कुल सीधा करके चलाने की, तो वो उसमें ये प्रोबेबिलिटी होती है कि आगे से जो भी जर्क्स हैं या कोई पोर्ट होल्स आपकी गाड़ी बाइक ने क्रॉस किया है, तो उस टाइम पर वो जर्क्स आपके शोल्डर्स एंड एल्बोज तक जाते हैं, जिससे शोल्डर पेन, बैक पेन, एल्बो पेन ये स्टार्ट हो सकती है. देन पॉइंट नंबर 4, जब भी आपको हैंडल ग्रिप को ग्रिप करना है तो हमेशा सेंटर पोजिशन से ग्रिप करना है. सेंटर पोजिशन से जब भी आप ग्रिप करते हो, ईजी हो जाता है ऑपरेशन लीवर्स एंड स्विचेस का. देन बैठने का वे की अगर बात करूं, पॉइंट नंबर 5, तो इसको करेक्ट करने का बहुत सिंपल वे है, दैट इज अगर आप पॉइंट नंबर 2 एंड पॉइंट नंबर 3 प्रॉपरली फॉलो कर रहे हो, शोल्डर्स रिलैक्स हैं, एल्बोज बेंड एंड रिलैक्स, तो ऑटोमेटिकली जो आपकी बॉडी और हैंडल का डिस्टेंस है वो करेक्ट हो जाएगा. देन पॉइंट नंबर 6 फॉर बाइक राइडर्स, उनके लिए ये सजेस्टेबल रहता है कि आप जब भी बाइक चला रहे हैं, आपने अपनी थाइस से फ्यूल टैंक को ग्रिप करके रखना है, स्क्वीज करके रखना है. एंड कभी भी आप करके देखना ये चीज, इनफैक्ट आफ्टर दिस ट्रेनिंग इफ यू राइड बाइक, मेक श्योर यू ट्राई दिस, यू विल फील कि आप बाइक को प्रॉपरली मैन्यूवर कर पा रहे हो, बहुत इजी हो रहा है एंड योर बाइक एंड योर बॉडी इज बीइंग वन पार्ट, तो ये बहुत जरूरी है. देन स्कूटर स्कूटर राइडर्स के लिए यही सजेस्टेबल रहता है कि आपके पैर हमेशा सीधे होने चाहिए एंड जो बॉडी है स्कूटर की उसी के अंदर रहने चाहिए, ऐसे फैला के नहीं बैठना है. ऑब्वियसली उसमें साइड से कोई टक्कर मार जाए, उसमें चोट लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं. देन लास्ट पॉइंट इज फीट, तो आपके फीट की पोजिशन इस टाइप से होनी चाहिए कि आप इजिली ऑपरेट कर पाए ब्रेक पैडल एंड गियर लीवर. एंड जैसे मैंने बताया कि शूज में अगर हल्की सी हील होगी तो वो एक सजेस्टेबल रहता है, क्योंकि फुट रेस्ट में हील के साथ आपका पैर प्रॉपरली प्लेस्ड हो जाएगा एंड इजी हो जाएगा ऑपरेशन. राइट, सो दिस वाज करेक्ट राइडिंग पोस्चर. मूविंग ऑन, अब हमने राइडर्स के लिए बात करी है तो ड्राइवर्स के लिए भी बात करनी पड़ेगी. तो यस, दिस इज करेक्ट ड्राइविंग पोस्चर फॉर टू व्हीलर्स, फॉर फोर व्हीलर्स सॉरी. सो इसमें सबसे पहला पॉइंट इज हिप, इसमें दैट मींस आपके हिप एरिया एंड सीट में ये वाले एरिया में कोई गैप नहीं होना चाहिए. तो पॉइंट नंबर 1 इज वेरी इंपॉर्टेंट. पॉइंट नंबर 1 अगर आपका करेक्ट है तो ऑटोमेटिकली बाकी पॉइंट जो है वो करेक्ट हो जाएंगे. तो पॉइंट नंबर 1, हिप वाले एरिया में बीच में कोई गैप नहीं होना चाहिए जहां पर आप मेरा कर्सर देख पा रहे हो. देन पॉइंट नंबर 2, नीज हमेशा बेंड होनी चाहिए. नीज बिल्कुल स्ट्रेट है तो उस केस में आप प्रॉपरली क्लच ब्रेक को यूज नहीं कर पाते, तो मेक श्योर योर नीज आर स्लाइटली बेंड. फीट, एज वी ऑल नो, राइट पैर से हम एक्सेलरेशन यूज करते हैं एंड लेफ्ट से वी यूज क्लच, एंड राइट से एक्सेलरेशन प्लस ब्रेक. सो दिस इज द करेक्ट प्लेसमेंट ऑफ फीट. देन पॉइंट नंबर 4, पॉइंट नंबर 4 की बात करें तो कई लोगों को आदत होती है आगे झुककर चलाने की, मतलब जैसे बैक कभी कंफर्टेबल पोजीशन पे है, पर है पूरा बैक, तो कईयों को होता है तो चोट लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं. सो मेक श्योर आप पीछे कंफर्टेबल पोजीशन पे बैठ के ही ड्राइव करें. देन पॉइंट नंबर 5, हेडरेस्ट होना बहुत जरूरी है. हेडरेस्ट के 3 काम होते हैं. सबसे पहला, उसका नाम ही उसका काम है, दैट मींस हेड को रेस्ट करने के लिए. देन दूसरा काम होता है हेड रेस्ट का, आपकी नेक की एक्सेसिव मूवमेंट को रोकने के लिए.
एक्सीडेंट के टाइम पर आपका बॉडी, आपका नेक इस ऐसा भी हो सकता है कि बहुत तेज मूवमेंट करे, और वो बहुत तेज मूवमेंट के टाइम ऐसा हो सकता है कि आपको व्हिप्लैश इंजरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जो कि नेक एरिया और बैक एरिया के बीच में। तो हेडरेस्ट जो है वो आपके हेड मूवमेंट को रिस्ट्रेन करता है, रोक के रखता है। तीसरा काम जो होता है हेडरेस्ट का, कभी गाड़ी अगर रोल ओवर हो जाए एंड कोई भी डोर ओपन नहीं हो पा रहा है या शीशा नहीं ओपन हो पा रहा है, तो उस केस में अगर आप हेडरेस्ट को रिमूव करके देखेंगे तो हेडरेस्ट में नीचे एक थोड़ा शार्प एजेस होते हैं, तो दैट एजेस कैन हेल्प टू ब्रेक द ग्लास एंड यू कैन कम आउट ऑफ द व्हीकल। तो ये तीन काम होते हैं हेडरेस्ट के। सो मेक श्योर अगर आपने गाड़ी से हेडरेस्ट रिमूव कर रखा है तो मेक श्योर आप हेडरेस्ट वापस इंस्टॉल कर लें, बिकॉज़ यस इट इज वेरी यूजफुल। देन पॉइंट नंबर 6, सीट बेल्ट। एज वी ऑल नो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसका चलान भी है तो ऑब्वियसली हम तो फॉलो करेंगे ही वो चीज। सो इसका राइट वे होता है योर नेक एंड योर शोल्डर के बीच में, अपर बेल्ट एंड लोअर बेल्ट फ्रॉम योर वेस्ट एरिया। देन पॉइंट नंबर 7 इज मिरर्स। तो गाड़ी में तीन तरह के मिरर्स होते हैं, दो होते हैं आउटसाइड रिंग व्यू मिरर जिन्हें हम बोलते हैं ORVM, और एक होता है इनसाइड रिंग व्यू मिरर जिन्हें हम बोलते हैं IRVM। तो इन मिरर्स की ऐसे आपने पोजीशन करनी है कि आप प्रॉपरली पीछे देख पाए, इसके बारे में मैं आगे भी बात करूंगा। सो दिस वॉज करेक्ट ड्राइविंग पोस्चर। सो मूविंग ऑन, बिफोर मूव ऑफ तो आपने कुछ चीजें चेक करनी है चलने से पहले। अब जैसे मैंने बताया मिरर्स, तो मिरर्स की प्रॉपर पोजीशन होना दैट इज बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत जरूरी है वो। अब जैसे आप यहां देख सकते हो, ये हैं हमारे ORVM साइड रेन व्यू मिरर्स। तो इनका राइट वे होता है कि 30% आपको आपकी बाइक दिखनी, दिस इज द राइट वे। अब इधर देख सकते हो 70% गाड़ी दिख रही है, 30% पीछे का एरिया दिख रहा है, दैट इज रॉन्ग। यहां पर सिर्फ 10% दिख रही है गाड़ी एंड 90% दिख रहा है पीछे का एरिया, ये भी गलत है। तो दिस इज द राइट वे। IRVM की अगर मैं बात करूं इनसाइड रेन व्यू मिरर, तो उसमें आपने मेक श्योर करना है कि आप मिरर की ऐसे पोजीशन करें कि ना आपको गाड़ी का रूफ दिखे ना नीचे वाली बॉटम लाइन दिखे, आप पीछे का एरिया मैक्सिमम देख पाओ। सो दिस इज द राइट वे टू प्लेस योर मिरर्स, एडजस्ट योर मिरर्स। देन अवॉइड ब्लाइंड स्पॉट। अब ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है? ब्लाइंड स्पॉट वो एरिया होता है जो आप अपने रेयर व्यू मिरर्स में नहीं देख पाते। ऑब्वियसली अगर आप देखोगे इधर है, मतलब अगर ये जहां पर मेरा कर्सर है यहां पर अगर आपको बिल्डिंग दिख रही है, बिल्डिंग के आगे आपको नहीं दिखेगा रेयर व्यू मिरर। This is the maximum view you can get from a rear view mirror. जैसे कि आप ये गाड़ी का अगर हम रेफरेंस लें, तो ये जो वाइट एरिया है ये आप गाड़ी से देख सकते हो अपने रेयर व्यू मिरर की हेल्प से, बट ये जो हाईलाइटेड एरिया है दीज आर योर ब्लाइंड स्पॉट जो आप नहीं देख सकते। तो हमेशा अवॉइड करने हैं कि आप किसी गाड़ी के ब्लाइंड स्पॉट पे चलाएं। एंड आप अगर गाड़ी चला रहे हैं तो आप कैसे अवॉइड करेंगे वो मैं आपको आगे आने वाली स्लाइड्स में क्लियर करूंगा। देन चलने से गाड़ी कहीं स्टेशनरी खड़ी भी है तो उसके भी ब्लाइंड स्पॉट होते हैं। जैसे कि अगर ये सेडान गाड़ी का एग्जांपल हूं, तो यहां पर ये हाईलाइटेड एरिया और ये पीछे वाला हाईलाइटेड एरिया, ये इस गाड़ी का ब्लाइंड स्पॉट है। मतलब अगर आप सीधा बिना चेक करे गाड़ी के अंदर ऐसे बैठ जाओगे, आपको ये नहीं दिखेंगे पीछे कोई बच्चा है या कोई ऐसे आगे भी हो सकते हैं बच्चे या कोई जानवर, तो यू नो ये चीजें आप नहीं देख पाओगे। सो वी ऑलवेज सजेस्ट कि आप गाड़ी में बैठने से पहले आप पूरा गाड़ी का एक 360 राउंड घूम के ही गाड़ी में बैठे, सो दैट आप सराउंडिंग्स चेक कर सकते हैं। इससे चेक, जब आप गाड़ी का एक राउंड मारते हो, इससे आप गाड़ी की फिजिकल कंडीशन भी चेक कर सकते हैं। सो देन फिजिकल करने में सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है टायर। तो टायर चेक करना बहुत जरूरी है, टायर का एयर प्रेशर, वो मैं आपको आने वाली स्लाइड्स में भी एक्सप्लेन करूंगा वैसे। बट टायर्स में सबसे इंपॉर्टेंट टायर की कंडीशन चेक करना वो क्या है, दैट इज फ्रॉम TWI। सो TWI स्टैंड फॉर थ्रेड वेयर इंडिकेटर, और सम सेज टायर वेयर इंडिकेटर।
तो ये इंडिकेटर है, हर टायर में अवेलेबल होता है, ऐसे पॉइंट्स बने होंगे और नीचे लिखा होगा TW. तो आफ्टर दिस सेशन डू ट्राई, डू चेक दीज पॉइंट्स, उससे आपको आपके टायर की, गाड़ी के टायर की कंडीशन पता लगेगी. अब कैसे चेक करना है, TWI पॉइंट के बिल्कुल रेफरेंस लाइन अगर आप लोगे तो आपको ऐसे पॉइंट्स दिखेंगे. ये एक रियल टायर का एग्जांपल है, ये पॉइंट है, ये जो के TWI पॉइंट्स. अब TWI पॉइंट, और अगर आप देखोगे ये जो बीच में है, दीज आर कॉल्ड थ्रेड्स. तो आपने क्या चेक करना है कि TWI पॉइंट और थ्रेड कहीं इक्वल लेवल पे तो नहीं आ गए, या इनका जो डिस्टेंस है दोनों का वो कम तो नहीं हो गया. तो अगर ये TWI पॉइंट और ये थ्रेड्स इक्वल लेवल पे आ गए घिस कर, तो दैट मींस आपका जो टायर है वो घिस चुका है और उसको चेंज करने का टाइम हो गया. सो दिस इज द सिंपलेस्ट वे टू चेक योर टायर फिजिकल कंडीशन, कि टायर ठीक है, कितना चल जाएंगे. एंड इन केस अगर आपको लगता है टायर घिस चुका है, तो मेक श्योर आप उसको चेंज करवाएं. नाउ चलने से पहले वो भी कुछ पॉइंट्स है, ये भी कुछ पॉइंट्स हैं, दैट इज BTFL, ब्रेक, टायर्स, फ्लूइड, लाइट्स. तो सबसे पहले ब्रेक चेक करना बहुत जरूरी है चलने से पहले. इजी है ब्रेक चेक करना, सिंपली प्रेस करके आप देखें अगर ब्रेक काम कर रही है, दैट मींस योर ब्रेक्स आर ओके. टायर्स का मैंने आपको बता दिया, टायर के फिजिकल कंडीशन, एयर प्रेशर, ये आप चेक कर सकते हैं. देन फ्लूइड्स, गाड़ी में जितने भी तरह के फ्लूइड्स हैं आप वो जरूर चेक करें, डेली बेसिस पे चेक करना बहुत जरूरी है. सो फ्यूल, वाटर, रेडिएटर वाटर जिसे हम बोलते हैं, वाइपर वाटर एंड ब्रेक फ्लूइड्स, तो ये चेक करना बहुत जरूरी है. एंड डेली बेसिस पे लाइट्स भी चेक करना बहुत जरूरी है, हेडलाइट्स, टेल लाइट्स, इंडिकेटर्स, तो आपने ये देखना है कि दीज आर वर्किंग ऑन. सो दिस रूल इज BTFL, B for brake, T for tires, F for fluids and L for lights. Moving on. Fact about alcohol. So again, an interesting topic. Fact about alcohol में सबसे पहले, चलने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, जब भी आप ride करते हो, जब भी आप drive करते हो, आप अपने experience और अपनी judgment से ride या drive करते हो. Okay? I hope everyone will agree with me on this point. अब इसमें जब भी आप ऐसा कोई intoxication body में consume करते हैं, तो आपकी जो judgment point है वो change होने की probability increase हो जाती है. And trust me guys, जब कभी भी आपका judgment change होता है, तो उस case में accident होने के chances बढ़ जाते हैं. So I hope आपको ये point clear हो गया होगा. Now, कुछ facts और myths की बात करते हैं. तो alcohol won't affect me if I have something to eat. But fact ये है, alcohol अगर आप full stomach consume करें, empty stomach consume करें, या drink करने के बाद if you have something, ऐसा कुछ नहीं है कि उसका effect कम हो जाएगा. जो alcohol ने judgment को change करना है riding की या driving की, वो करेगा. And obviously, accident के जो chances हैं, वो increase हो जाएंगे. Then एक और मेथ है, दैट इज इफ आई कंज्यूम बियर, दैट वॉन्ट इफेक्ट माई राइडिंग, क्योंकि उसमें इतना एल्कोहल नहीं होता. बट द फैक्ट हेयर इज स्टैंडर्ड सर्व ऑफ अ बियर और अ वाइन ग्लास और अ कॉकटेल, उनमें जो एल्कोहल कंटेंट होता है वो सिमिलर होता है, एंड उनका जो इफेक्ट रहता है वो उतना ही होता है जितना ही बियर का रहेगा. एंड जब कभी भी आप ऐसी कोई इंटॉक्सिकेशन कंज्यूम करते हैं जैसे मैंने बताया, तो आपकी जो जजमेंट है वो जरूर इम्पैक्ट होती है. देन लास्ट मिथ इज इफ आई कंज्यूम कॉफी और एनर्जी ड्रिंक, जो अल्कोहल का इफेक्ट है वो कम कर देगी. बट ऐसा कुछ नहीं है, अल्कोहल का इफेक्ट सिर्फ एक चीज कम करती है, दैट इज टाइम. सो एटलीस्ट ओवर नाइट स्लीप इज रिक्वायर्ड बिफोर यू ड्रिंक एंड देन ड्राइव. सो नेवर ड्रिंक एंड ड्राइव. टाइम ही एक चीज है जो उसको रिड्यूस करेगी. सो मेक श्योर यू नेवर ड्रिंक एंड ड्राइव, और कभी ड्राइव करना है तो मेक श्योर यू हैव एटलीस्ट अ ओवरनाइट स्लीप.
So this was fact about alcohol. Moving on, road safety, applying road sense, see, think and do. What we usually do, we see, do and think. तो ये उल्टा करते हैं, हमें एक्चुअली में करना चाहिए देखो, सोचो, उसके बाद कर. Moving on, never exceed the speed limit. तो आप सबकी इंफॉर्मेशन के लिए मैं बताना चाहूंगा, सिटी में आपको जो मैक्सिमम स्पीड लिमिट मिलती है वो होती है 50 की. हाईवेज पे जो मैक्सिमम स्पीड लिमिट है वो है 80 to 100. एक्सप्रेस वेज में यू विल गेट टिल 120 इंडिया में. इसका क्या रीजन है? सिटीज में पेडेस्ट्रियंस भी होते हैं, साइक्लिस्ट भी होते हैं, यू विल गेट टर्न्स, बहुत सारे टर्न्स होंगे, राउंड अबाउट्स आएंगे, तो उस रीजन के कारण स्पीड हमेशा कम सेट की जाती है सिटीज के लिए, सो दैट पेडेस्ट्रियन साइक्लिस्ट आर सेफ. अब ये क्या है इसके बारे में फैक्ट मैं बताऊंगा आपको. अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और आप किसी पेडेस्ट्रियन या साइक्लिस्ट को 65 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे हिट करते हैं तो 80% चांसेस है कि उसकी डेथ हो जाएगी. वेयर एज ऑन द अदर हैंड अगर 15 किलोमीटर की स्पीड कम करते हैं तो 80% चांसेस है कि आप जिसको आपने हिट किया है वो सर्वाइव कर जाए. 50 किलोमीटर पर आवर और 65 किलोमीटर पर आवर, सिर्फ 15 किलोमीटर का फर्क है, बट जो उसका रिएक्शन है वो बिल्कुल ऑपोजिट है. अभी कुछ सर्वे है, दैट इज हिट बाय कार एट स्पीड ऑफ 32 किलोमीटर पर आवर तो चांसेस ऑफ सर्वाइवल है 97%. 48 किलोमीटर पर आवर चांसेस ऑफ सर्वाइवल इज 80%. 56 किलोमीटर पर आवर 50% एंड 64 किलोमीटर पर आवर 20%. तो आप देख सकते हो व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट टू फॉलो जो आपको स्टैंडर्ड वहां पर स्पीड लिमिट दी है. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. मूविंग ऑन, अब हमने स्पीड का तो स्पीड के बारे में तो जान लिया, अब गाड़ी जब रुकती है उसके बारे में भी बात करते हैं. दिस इज स्टॉपिंग डिस्टेंस. तो जब भी आप गाड़ी की ब्रेक करते हो तीन चीजें काम आती है. सबसे पहले आता है परसेप्शन, दूसरा होता है रिएक्शन, तीसरा होता है ब्रेकिंग डिस्टेंस. सो परसेप्शन इज इन येलो कलर, रिएक्शन इन ग्रीन कलर एंड ब्रेकिंग डिस्टेंस ब्लू कलर. अब 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर ये पॉइंट से आपने परसेप्शन लगाना शुरू हुआ, इस टाइम पर आप कंफर्म हो गए कि आगे खतरा है. इस पॉइंट पे आप रिएक्शन करना शुरू करोगे. एक नॉर्मल ह्यूमन बॉडी को एक सेकंड लगता है रिएक्ट करने में. तो इस पॉइंट पे आपने रिएक्शन शुरू करा, आप यहां तक आ गए हो रिएक्ट करते करते. इस पॉइंट से आपकी गाड़ी की ब्रेक लगनी स्टार्ट होगी एंड वो यहां पर आके रुकी. तो 30 किलोमीटर पर आके स्पीड पे जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है, ब्रेकिंग डिस्टेंस है, वो है X1. 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे, क्योंकि ऑब्वियसली स्पीड इंक्रीज हुई है तो आपका परसेप्शन और रिएक्शन तो इंक्रीज होगा ही, बट जो मेजर इंपैक्ट पड़ा वो पड़ा आपके ब्रेकिंग डिस्टेंस पे विद 4 times. 4 times आपका जो ब्रेकिंग डिस्टेंस है वो इंक्रीज हो गया. देन 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर आप देखोगे परसेप्शन रिएक्शन अगेन इंक्रीज, बट जो आपका मेजर इंपैक्ट पड़ा है वो पड़ा है आपका ब्रेकिंग डिस्टेंस पे, विच इज 9 times. नाउ दिस परसेप्शन रिएक्शन टोटली डिपेंड ऑन योर मेंटल कंडीशन. परसेप्शन रिएक्शन टोटली उस पर डिपेंड करेगा, और जो आपका ब्रेकिंग डिस्टेंस है यह डिपेंड करेगा आपकी गाड़ी की कंडीशन पे, उसके टायर्स की कंडीशन पे, उसकी ब्रेकिंग कैसी है उस पर. तो इनकेस अगर टायर नहीं ठीक, ब्रेकिंग ठीक नहीं है, तो ये जो आपका ब्रेकिंग डिस्टेंस है ये और इंक्रीज हो सकता है. देन मूविंग ऑन, अब हमने इस स्लाइड पिछली स्लाइड में समझा था कि जितनी ज्यादा स्पीड होगी उतना ज्यादा डिस्टेंस चाहिए आपको गाड़ी को रोकने के लिए. दैट मीन्स आपको डिस्टेंस मेंटेन करके चलना चाहिए. सो दिस स्लाइड इज फॉर दैट. 2 seconds स्पेस मार्जिन गैप. तो ये कैसे करना है? बहुत सिंपल है. फॉर एग्जाम्पल यू आर राइडिंग, यू आर दिस राइडर एंड आगे एक गाड़ी जा रही है. अब गाड़ी के आगे आपने ऐसा कोई स्टेशनरी ऑब्जेक्ट देखना है. जैसे आपने स्टेशनरी ऑब्जेक्ट नोट किया, आपने एक रेफरेंस लाइन बनानी है और साथ में काउंटिंग स्टार्ट करनी है 1001
1002 कब, जब ये गाड़ी उस स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर जाए। तो अब जैसे ही ये गाड़ी क्रॉस करती है स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को, स्टार्ट काउंटिंग 1001 1002। जब आप 1001 बोल रहे हो एक सेकेंड हो जाएगा, जब 1002 बोलोगे दो सेकेंड हो जाएगा। एंड जैसे ही आप 1002 बोलते टाइम अगर आप वो रेफरेंस लाइन या स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर जाते हैं, दैट मीन्स योर डिस्टेंस और वो जो आगे गाड़ी का डिस्टेंस है दैट इज 2 सेकेंड। हाईवेज की कंडीशन पर जहां पर स्पीड ज्यादा होती है वहां पर आपको एटलीस्ट 3 सेकेंड का गैप रखना है, और बैड वेदर कंडीशन में आपको एटलीस्ट 4 सेकेंड का गैप रखना है। दिस वॉज 2 सेकेंड स्पेस मार्जिन गैप। डोंट यूज मोबाइल फोन वाइल राइडिंग और ड्राइविंग, 400% चांसेस है कि एक्सीडेंट होने के बढ़ जाएंगे, 400% चांसेस, नॉट इवन 100, नॉट इवन 200, स्ट्रेट अवे 400. सो मेक श्योर यू डू नॉट यूज अ मोबाइल फोन वाइल राइडिंग और ड्राइविंग। ओवरटेकिंग की अगर बात करें, सो ओवरटेक हमें कहाँ नहीं करना चाहिए, अगर कोई टर्निंग्स है, कोई क्रॉसिंग है, या अगर आप प्रॉपरली देख नहीं पा रहे हो आगे, जैसे कि इस इमेज में आप देख सकते हो, या इन केस अगर आप डाउट में हो कि मैं ओवरटेक करूं ना करूं, तो उस केस में आपको ओवरटेक नहीं करना है। कभी आपको कोई गाड़ी ओवरटेक कर रही है तो मेक श्योर आप स्पीड को इंक्रीज मत करें, स्पीड को कम कर लें अगर रिक्वायर्ड है तो, एंड अगर ओवरटेकिंग व्हीकल को रास्ता दे सकते हैं तो ये एक बेनिफिट होगा उस गाड़ी के लिए। So this was overtaking. Moving on. अब मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अगर गाड़ी में हैं तो आप ब्लाइंड स्पॉट को कैसे अवॉइड कर सकते हैं, तो उसके बारे में बताऊंगा, बहुत सिंपल है। So this rule says MSS. So M stand for mirror, S stand for signal, and M stand for maneuver. Maneuver या turnings. तो टर्न करने से पहले, लेन चेंज करने से पहले आप इस रूल को फॉलो करें। तो इस रूल को फॉलो करने के लिए बहुत सिंपल है, सबसे पहले अपने रेयर व्यू मिरर्स चेक करें। रेयर व्यू मिरर्स के बाद आपने क्या करना है, इंडिकेटर देना है, लेफ्ट मुड़ना है तो लेफ्ट, राइट मुड़ना है तो राइट। उसके बाद मुड़ने से पहले आपने क्या करना है, जैसे आप देख सकते हो इस गाड़ी में ये जो ड्राइवर है ये अपना शोल्डर चेक कर रहे हैं, तो ये जब आप शोल्डर चेक करते हो तो ये जो ब्लाइंड स्पॉट मैंने आपको पिछली स्लाइड में दिखाया था वो आप ब्लाइंड स्पॉट कवर कर लेते हैं, एंड चांस ऑफ गेटिंग इनटू एन एक्सीडेंट वो कम हो जाता है। सो मेक श्योर व्हेनेवर यू आर चेंजिंग योर लेन और टर्न कर रहे हैं तो मेक श्योर यू फॉलो दिस MSM रूल। मूविंग ऑन, ब्रेकिंग की बात करें तो प्रोग्रेसिव ब्रेकिंग, दिस इज स्पेशली फॉर टू व्हीलर राइडर्स, तो प्रोग्रेसिव ब्रेकिंग करनी चाहिए। अब प्लान ब्रेकिंग में हम क्या करते हैं, प्लान ब्रेकिंग का राइट वे क्या होता है, दैट इज स्टेप 1 सेटअप, स्टेप 2 स्क्वीज, स्टेप 3 ईज। अब ये तो हो गया प्लान ब्रेकिंग। सडन ब्रेकिंग में ऑब्वियसली आप ब्रेक कर दोगे एकदम से, बट प्लान ब्रेकिंग इज दिस इज द राइट वे। अब जब ब्रेक एक्चुअल में करना है तो आपको कौन सी ब्रेक प्रेस करनी चाहिए, तो हमेशा जब भी आपको ब्रेक करना है टू व्हीलर में आपको दोनों ब्रेक्स इक्वली प्रेस करनी। इसका एग्जांपल यहाँ आप इमेज में देख सकते हो, ये 3 राइडर्स को बोला गया कि आपको सेम स्पीड पर ब्रेक करना है, जिसने बैक ब्रेक यूज किया उसका डिस्टेंस, जिसने फ्रंट ब्रेक यूज किया उसका डिस्टेंस, एंड जिन्होंने दोनों ब्रेक यूज किया उसका डिस्टेंस। तो जितना ज्यादा, जब भी आप दोनों ब्रेक्स इस्तेमाल करते हैं एक तो आपका डिस्टेंस कम हो जाता है, एंड दोनों ब्रेक को यूज करने के जो डिसएडवांटेज होते हैं, जैसे बैक ब्रेक अगर आप यूज कर रहे हो तो उसके स्किट होने के चांसेस होते हैं, फ्रंट ब्रेक अकेले अगर आप यूज कर रहे हो तो उसमें बाइक का पिछला टायर या स्कूटर का पिछला टायर उठने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो ये भी कम हो जाएगा एंड आपकी जो गाड़ी का। सो दिस वॉज प्रोग्रेसिव ब्रेकिंग। Moving on, your response at intersection. तो जो intersection पर
जेब्रा क्रॉसिंग है एंड स्टॉप लाइन है, आपको स्टॉप लाइन से पहले रुकना है। ऐसे भी इंटरसेक्शन आएंगे जहां पर सिर्फ जेब्रा क्रॉसिंग है, तो वहां पर आपको जेब्रा क्रॉसिंग से पहले रुकना है। अब ये वाले इंटरसेक्शन में सिर्फ एक डिवाइडिंग लेन है, तो ये डिवाइडिंग लेन खत्म होने से पहले रुकनी है। एंड देन ये जहां पर कोई भी लेन नहीं है वहां पर दूसरी रोड इंटरसेक्ट करने से पहले आपको रुकना है, दोनों साइड चेक करना है, देन ओनली चलना है। नाउ टॉकिंग अबाउट ट्रैफिक लाइट्स, तो रेड लाइट का मतलब होता है स्टॉप, ग्रीन लाइट का मतलब होता है गो, येलो लाइट का मतलब होता है चेंज ऑफ सिग्नल। तो अगर रेड लाइट के बाद येलो लाइट आई है तो उसका मतलब होगा चलने के लिए तैयार हो जाओ, ग्रीन लाइट होने वाली है। अगर ग्रीन लाइट के बाद येलो लाइट आई है तो उसका मतलब होगा रुकने के लिए तैयार हो जाओ, रेड लाइट होने वाली है। सो दिस वाज रिस्पॉन्स एट इंटरसेक्शन एंड ट्रैफिक लाइट। मूविंग ऑन, जैसे मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया था एंटिसिपेट, सो एंटिसिपेट करना बहुत जरूरी है। नाउ फॉर एग्जांपल यू आर दिस राइडर जिसकी जो विजिबिलिटी है वो ये डॉटेड लाइंस है, मतलब वो इस गाड़ी को नहीं देख पा रहा। एंड अगर आप ध्यान से केयरफुली इस इमेज को देखोगे, ये ट्रक इंडिकेट कर रहा है कि मेरे को टर्न करना है। तो अगर ये राइडर बिना एंटिसिपेट करे टर्न कर लेगा तो एक्सीडेंट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि यहां से सामने से भी एक गाड़ी आ रही है। एंड ऑब्वियसली ये जो ब्लू कार है जो ओवरटेक कर रहे हैं इस ट्रक को, इसको यही जगह चाहिए। सो जब भी आप गाड़ी चला रहे हैं, टू व्हीलर चला रहे हैं, आस्क योरसेल्फ व्हाट इफ। एंड स्पेशली ये मेरी एडवाइस है सबको कि अगर आप दूसरी साइड की रोड नहीं देख पा रहे हो तो उस टाइम पर आपको ऐसा कोई भी रिस्की टर्न नहीं लेना चाहिए। सो दिस वॉज व्हाट इफ, एंटिसिपेट। मूविंग ऑन, सो दिस इज आवर लास्ट टॉपिक, ट्रैफिक एजुकेशन। तो आप सबकी इंफॉर्मेशन के लिए, तीन तरह के रोड साइन होते हैं। सबसे पहला होता है मैंडेटरी रोड साइन, दूसरा होता है वार्निंग रोड साइन, तीसरा होता है इंफॉर्मेशन रोड साइन। सो जो मैंडेटरी रोड साइन होते हैं उनकी शेप होता है सर्कल। अब ऑब्वियसली मैं आपको सारे नहीं समझाऊंगा, बट मैं आपको इसको रीड करने का एक मेथड बताऊंगा जो कि आपके लिए फ्यूचर के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। एंड कोई ऐसा रोड साइन जो यहाँ पर नहीं है आप वो भी समझ पाओगे। तो इसमें सिर्फ दो ऐसे रोड साइन है जिनकी शेप अलग होती है। पहला उल्टा ट्राइंगल, दिस इज गिव वे, एंड दूसरा स्टॉप साइन। गिव वे का मतलब रास्ता दीजिए, स्टॉप साइन का मतलब रुको। अब इसको रीड करने का वे क्या है, बहुत सिंपल। सर्कल शेप में अगर लाइन लगी है दैट मीन्स दीज आर प्रोहिबिटेड, ये आपको नहीं करनी है। जैसे पैदल चलने वाला यात्री बना है दैट मीन्स पेडेस्ट्रियन प्रोहिबिटेड। जैसे कि सेकंड आप देखोगे साइकिल बनी है, लाइन लगा है दैट मीन्स साइक्लिस्ट प्रोहिबिटेड, ओवरटेकिंग प्रोहिबिटेड। अब सर्कल शेप में है एंड उसमें कुछ नंबर्स लिखे हैं दैट मीन्स दैट इज द लिमिट। अब इसके लिए सबने देखा होगा ऐसा रोड साइन विच इज 50, दैट मींस 50 किलोमीटर यहां पे लिमिट है, 50 से ज्यादा चलाएंगे चलान हो जाएगा। सो मैंडेटरी रोड साइन अगर आप फॉलो करोगे गुड, नहीं फॉलो करोगे चलान हो जाएगा। देन ये वाले जो रोड साइन है जिसका बैकग्राउंड ब्लू है एंड क्रॉस बना हुआ है, इसका मतलब है नो स्टॉपिंग नो स्टैंडिंग। बैकग्राउंड ब्लू है, सिंगल लाइन है, इसका मतलब नो पार्क। ये एक स्पेशल रोड साइन है, सिर्फ एक ही है ऐसा, दैट इज वाइट बैकग्राउंड एंड ब्लैक कलर की लाइन, इसका मतलब होता है रिस्ट्रिक्शन एंड। जितने भी ब्लू कलर में रोड साइन है दीज आर कंपल्सरी रोड साइन। तो इसका एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा, यहां पर हॉर्न ब्लू कलर में है बैकग्राउंड के साथ, इसका मतलब हॉर्न इज कंपल्सरी। बल्कि यहां पर अगर आप देखोगे तो हॉर्न बना है, लाइन बनी है, दैट मीन्स हॉर्न इज प्रोहिबिटेड। सो दीज वर मैंडेटरी रोड साइन, सर्कल शेप में है। उसके बाद वार्निंग रोड साइन जो होते हैं वो होते हैं ट्रायंगल शेप में। और वार्निंग रोड साइन का क्या काम होता है, ये आपको वार्न करते हैं कि सड़क पर ये सिचुएशन आने वाली है। अब कैसी सिचुएशन, इट कुड बी गैप इन मीडियम, बैरिकेटिंग, डिप इन रोड, मिनट वर्क, अपहिल, राउंड अबाउट, स्लिपरी रोड, पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, स्कूल अहेड,
साइकिल ट्रैक अहेड, फॉलिंग रॉक्स, नैरो रोड अहेड, मतलब ये क्या है, ये आपको बता रहे हैं कि सड़क पर ये सिचुएशन आने वाली है, इस हिसाब से आप अपनी स्पीड कंट्रोल कर लें। सो दिस वाज वार्निंग रोड साइन। लास्ट जो होते हैं वो होते हैं हमारे इंफॉर्मेशन रोड साइन, ये आपको इंफॉर्मेशन देते हैं कैसी, जैसे कि फर्स्ट एड पोस्ट, टेलीफोन, पब्लिक टेलीफोन, पेट्रोल पंप, ईटिंग प्लेस, हॉस्पिटल, रेस्टिंग प्लेस, नो थ्रू रोड, नो थ्रू साइड रोड, हर तरह की पार्किंग हमारे इंफॉर्मेशन रोड साइन में आती है, डायरेक्शन टू पार्किंग वो भी हमारे इंफॉर्मेशन रोड साइन में आती है। देन आपने हाईवेज पे जरूर ऐसे रोड साइन देखे होंगे जिसपे लोकेशन लिखी है, किलोमीटर्स लिखे हैं, टर्निंग के साथ लोकेशन किलोमीटर्स हैं, तो दीज आर ऑल इंफॉर्मेशन। नाउ टॉकिंग अबाउट द लास्ट टॉपिक विच इज रोड मार्किंग, तो रोड मार्किंग बहुत सिंपल है, जहां पर येलो कलर की लाइन है वहां पर आपको ओवरटेक नहीं करना है, जहां पर व्हाइट कलर की लाइन है, लाइन बनी हुई है, वहां पर आप ओवरटेक कर सकते हैं। सिंपल वे में बता रहा हूं, ज्यादा कंफ्यूज नहीं कर रहा, ऑब्वियसली इसको कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहता मैं, तो सिंपल वे, जहां पर व्हाइट लाइन है वहां पर आप ओवरटेक कर सकते हो, जहां पर येलो लाइन है वहां पर आपको ओवरटेक नहीं करना है। अब सड़क के बिल्कुल साइड पर अगर सिंगल व्हाइट लाइन दिख रही है, इसका मतलब ये सड़क के एज है। सड़क के बिल्कुल साइड पर अगर आपको सिंगल येलो लाइन दिख रही है, उसका मतलब होता है यहां पर गाड़ी को पार्क करना मना है। सड़क के बिल्कुल साइड पर अगर आपको दो येलो लाइन दिख रही है, इसका मतलब नो स्टॉपिंग नो स्टैंड, ना रुकना ना खड़ा होना यहां पर अलाउड है। सो दिस वॉज रोड मार्किंग। So don't be a problem, be a part of a solution। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हो, ये लाइन लगाने वाले ने बोला कि ये पेड़ को हटाना मेरा काम नहीं है, दैट मीन्स वो क्या बना, प्रॉब्लम बन गया सबके लिए। इन योर रियल लाइफ प्रॉब्लम्स यूजली इग्नोर करते हैं। अब इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा, अगर आपको घर से बिल्कुल 200 या 300 मीटर तक मार्केट तक जाना है, यू आर प्लानिंग टू गो ऑन योर स्कूटर और अ बाइक और इनफैक्ट कार, तो जब आपको पता है कि यहाँ पर पुलिस नहीं होगी, रोकने वाला कोई नहीं होगा, आई थिंक 100 में से 90 लोग क्या करेंगे, हेलमेट नहीं वेयर करेंगे, दैट मीन्स दोज आर प्रॉब्लम। एंड इनफैक्ट आप ही नहीं, अगर आप अपने ब्रदर सिस्टर को भी देख रहे हैं वो भी कर रहे हैं, उसको इग्नोर कर रहे हैं, कॉन्ट्रीब्यूटिंग इनटू अ प्रॉब्लम। सो डोंट बी अ प्रॉब्लम, बी अ पार्ट ऑफ अ सॉल्यूशन। एटीट्यूड यू हैव टू सी इज योर वर्थ कैचिंग। अब इसमें एक और एग्जांपल देना चाहूंगा, आपने देखा होगा कभी कोई ऐसी ट्रैफिक लाइट है जहां पर कोई पुलिस वाले नहीं है या कोई रुकता नहीं है, वो ट्रैफिक लाइट पर हर सब लोग रेड लाइट पर भी क्रॉस कर जाते हैं, कभी वहां पर ये ट्राई करना कि आप अपनी गाड़ी को वहां पर रोक रहे हैं। अगर आप अपनी गाड़ी को वहां पर रोकोगे, यू विल सी कि आपके साथ साथ ऐसे 4-5 लोग और होंगे जो वहां पर आपको देखा देखी रुक जाएंगे। इसका सिंपल मतलब है, एटीट्यूड होता है कंटेजियस, आपका वर्थ है कि नहीं, एंड ऑब्वियसली मेक श्योर कि वो वर्थ होना चाहिए। सो थैंक यू सो मच, दैट वॉज इट फ्रॉम माई साइड। Now I'll request, अगर आपके कोई क्वेश्चन हैं इसके रिगार्डिंग तो प्लीज फील फ्री टू आस्क। थैंक यू सो मच सर फॉर शेयरिंग योर व्यूज, आई थिंक इट वॉज अ वेरी नॉलेजेबल फॉर ऑल ऑफ अस। सर आई हैव सम क्वेश्चंस ऑन बिहाफ ऑफ स्टूडेंट्स, ऑन बिहाफ ऑफ सम स्टाफ मेंबर्स हियर। सर इज इट पॉसिबल, प्रैक्टिकली पॉसिबल टू अटेन जीरो एक्सीडेंट्स ऑन रूट्स? Saying zero, obviously it is very difficult, but yes, we can attain less accident on roads. Saying it zero, I think it will be very difficult, because agar main baat karun
Your voice is not audible, sir. In that case, you can't do anything. So saying accident could be zero is, I think, not valid. But yes, you can say come. Yes, that is right. So as you mentioned in your presentation that around 3,600 plus people die every day due to road accidents, due to their mistake. So what are the measures taken by the government of India, or what are the major additional measures can be taken by the people of India who can reduce this number? How people get more aware about these small mistakes that they make on the roads? Right. I think the simple thing which I told in my slides also, that was expertise. So here in India, I think the major problem is being expertise. We don't have proper facilities to be expertise. Matlab, agar main baat karun, agar I want to get a license and I know people at some RTO or somewhere, higher authority, get a license without even giving any test. Or a driving test or a written test. So yes, so I think expertise is the right answer for your question, that you should be expertise. You should learn. You should keep, because agar main simple ek example loon, if I want to learn something today, in today's world, it's very easy. Just simply Google it and you can learn. But somewhere how regarding this road safety, it is very difficult. Like we don't actually see it as a big problem, but technically it is a very big problem. And we are not that much keen to learn about it. So yes, I think that is the right. I think that's a great suggestion, sir. Sir, my question is like, why the youth doesn't follow the rules? Because the government is saying that they need to, the people need to wear helmets, they need to put seat belts on the roads, you know. So the government is taking best, and I think the Honda also has taken a great initiative to make people aware about, how they can be safe on the roads. But the question is, what is the, according to you, why the people are not following the rules? What is the basic problem? I think the students, they don't wear the helmets when they go on the bikes. So what is the reason behind it, according to you? See, according to me, the main reason is awareness. I think majorly people don't know what is the importance of wearing a helmet. What is the importance of wearing a seat belt? Yeah. तो जैसी ये awareness बढ़ेगी, obviously लोगों इस चीज को समझ पाएंगे. आज की date में अगर मैं बोलूँ कि आपको अगर helmet पहनना है, तो first you'll see कि इस route पर police वाले कितने, right? Am I right? Yeah. तो आप you'll see first thing कि हाँ, मेरे को आज यहाँ पर इतना नाके मिल जाएंगे, मेरे को यहाँ पर police वाले मिल जाएंगे, तो यहाँ मैं helmet पहन लेता, otherwise I'll put in my arms. Yeah, sir, it happens. सबसे पहली चीज, right. So, सबसे पहली चीज इज अवेयरनेस. जब अवेयरनेस बढ़ेगी, ऑटोमेटिकली विल ऑल रिस्पॉन्ड इन अ रिस्पॉन्सिबल मैनर. Okay, sir. So I also remember that three or four days back, I was just going to Chandigarh. There were three people on the bike and nobody was wearing helmet. Okay. So जो सबसे last में बैठा था bike पे, and he was just during ride, he was just maybe making a video, I think, or taking a selfie in his mobile. And eventually they fell down. Right. On the road. So when I asked them why not wearing the helmet, they said that very you can say the stupid excuse that they said that wearing helmet make hairstyle kharab ho jata hai bhaiya, sir aisa hota hai. So it happens, sir. I think students and people should know the importance of this. Is a small thing that wearing helmet doesn't take much time, but it can save the life. It can save a big disaster, a big accident on the road. Exactly. You very well said about this. Accident, agar main two-wheeler ki baat karun, toh two-wheeler mein sirf ek hi cheez hai, that is your helmet. Yeah. That is the only thing which will protect you. Obviously, car mein, jaise maine aapko presentation mein bhi bataya ye cheez ke bare mein, that is more safer. Then, yes, people has this excuse ki, yes, mere baal kharab ho jayenge. Obviously, we should avoid this and we should understand the importance of wearing a helmet, wearing a seat. Yes, sir. Eventually, I think life is very important. It's a one-time gift given by the God, and people should take care of it. People should follow the rules, because ye jo jitne bhi rules hain, chalans hote hain, people say it's bad, but it's for the safety of the people.
It's for the, you know, for saving that life, for saving somebody to get it an accident on the road. So you have son, you also taught a lot about, you know, small things like posture acha hona chahiye car mein, we should wear the seat belt, and we should always conscious drink and drive, bilkul nahi hona chahiye. So that's, I think these are the small things which contributes, which can save us from the big accidents on the roads. So anything else that sir, any quick message aap students, sir, GCA ke students ko aap dena chahte hain, anything most you know, important thing that you want to tell to the students that what they should avoid during this time? See, first thing, I think aaj ke time mein sabse important cheez is wearing a mask. So yes, that is the priority. But whenever you are riding or driving, just make sure that you follow all the rules and regulations. Indeed, sir. You try to understand the importance of wearing a helmet. You try to understand the importance of wearing a seat belt, because these are the small things which can protect you. And that's all I think from my side. And I'll just request you all, follow all the rules and regulations and do wear a helmet, because helmet on, life on. A small tagline, I can say. That is helmet on, life on. So yes, thank you so much. Am I audible? Host has stopped it. Why stop kyun kiya tune? Video on kar. स्टॉप मत करना होस्ट पे, तो वीडियो ऑन कर बस। मैं हॉटस्पॉट देता है। उसे हॉटस्पॉट देना है। I think there was some internet issue, right? Yes, so some technical issue was there. I'm really sorry for that. No, it's okay. No. It's okay. It's perfectly fine. So yes, sir, we were discussing about these small things really matters, right, in order to safe on the road, in order to travel safely. So we need to follow all the precautions, we need to follow all the rules that have been taken, that are being implemented by the government. And I think Hero, your company Honda is doing great job. It's wonderful that you people are availing the people in schools, classroom, you know, some campaigns, some through events. It's a wonderful, sir. Thank you so much. So thank you so much, sir, for being with us today. It was wonderful. It was a great session by you. And we really wish ki jitne bhi students hain who are not following the rules, so from today also, they will follow all the rules and they will know the importance of these small things. Right. That is the main objective of this program, so that everyone can understand about this rule and regulations and the importance of all those things. So yes, I hope with this program and with this training, all the viewers have learned something and they will implement all those things in their daily life. Yes. Sure. Yes, indeed, sir. Thank you so much, sir, for being with us. Have a nice day, sir. Thank you. Thank you so much. Thank you.